आज हम बात करने वाले हैं ट्रेन के पीछे एक्स क्यों लिखा होता है। अक्सर आप सबने ट्रेन के लास्ट डिब्बे पर एक्स का निशान देखा होगा, लेकिन हमें पता नहीं होता है कि ये एक्स का निशान होता क्यों है। तो चलिए जानते हैं। तो ये एक्स का मतलब जब स्टेशन से ट्रेन गुजरती है तो स्टेशन मास्टर ट्रेन को देखकर यह सुनिश्चित करता है कि आखिरी डिब्बे पर एक्स लिखा है या नहीं। अगर किसी ट्रेन में एक्स नहीं लिखा होता है तो वह तुरंत रेलवे डिपार्टमेंट को सूचित करता है। ट्रेन का आखिरी डिब्बे पर एक्स नहीं होने का मतलब होता है कि ट्रेन के कुछ डिब्बे रास्ते में ही रह गए, यानी कि दो डिब्बों का बीच का लिंक टूट गया है और उसी पटरी पर आने वाली सभी ट्रेनों को रोक दिया जाता है। हम आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करें।